हाय फ्रेंड्स, मैं राहत जमाल, राहत माई बर्ड चैनल में आप लोग का स्वागत है, वेलकम है। फ्रेंड्स, बहुत दिन से हमारा कुछ वीडियो नहीं आ पा रहा था, कुछ भी वीडियो नहीं आ पा रहा था, मैं बना नहीं पा रहा था क्योंकि मैं दूसरे कामों में इन्वॉल्व था। तो फ्रेंड्स, हमारा मकान बन रहा था जिसकी वजह से मैं समय नहीं निकाल पा रहा था। अब हमारा मकान कंप्लीट हो चुका है और मैं यहाँ शिफ्ट भी कर चुका हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी मैं अपने पैरट्स को, अपने बर्ड्स को अभी टेम्प्रोरी ऊपर छत पे एक बाथरूम है उसमें सारा शिफ्ट करके रखा हूँ और इसी की वजह से हमारा वीडियो नहीं आ पाया था, उसके लिए सॉरी। लेकिन अब हमारा वीडियो रेगुलर वीडियो हमारा आएगा और आप लोग एंजॉय करेंगे और बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है आप लोग के पास पहुंचेगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, पीछे आप देख सकते हैं कि ये हमारा घर के अंदर का इंटीरियर है जो हमारे वीडियो में पीछे में जो आ रहा है। तो फ्रेंड्स, चलिए अभी हम आपको दिखलाते हैं कि हमने अपना बर्ड कैसे शिफ्ट करके रखा है और नया कंस्ट्रक्शन भी कुछ ऊपर में बन रहा है और उसी कंस्ट्रक्शन के अंदर मैं अपने सारे बर्ड को रखूंगा और वो पूरी तरह से प्लानिंग वे में वो सारा काम हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आने वाले दिन में मैं उसका ही वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो आइए फ्रेंड्स, चलिए फिर मैं आपको अपना बर्ड दिखलाता हूँ कि मैंने अभी कैसे रखा है और उन लोगों का ब्रीडिंग प्रोसेस कैसा चल रहा है। जहाँ मैं पहले रहता था वहाँ ब्रीडिंग प्रोसेस चल रहा था और उसी तरह से मैंने पूरा सेटअप को उठा के और यहाँ शिफ्ट किया है। तो उनके ब्रीडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आया है और जगह बदलने से भी उनका कोई इशू नहीं आया है। तो वो नॉर्मल हैं और जिस तरीके से पहले ब्रीड करते थे, जिस तरीके से जैसे फीड लेते थे वैसे ही हैं। तो मुझे कोई इशू नहीं आया। तो चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं। पे आ चुके हैं, ये आप देख सकते हैं कि चारों तरफ जो है वो लकड़ी और एस्बेस्टस वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं आप कि ये सारा कुछ फैला हुआ है। तो अभी देखिए, ये कंस्ट्रक्शन हमारा चल रहा है। ये आप देख सकते हैं कि ये वॉल यहाँ खड़ा हो रहा है और वहाँ एक विंडो है और ये फ्रंट का हमने सारा जो है ये पूरा ओपन रखा है, ठीक है। तो ये हमारा जो है ब्रीडिंग सेटअप बनेगा पूरा। ये कंस्ट्रक्शन वॉल इतना खड़ा हो चुका है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। और इस तरफ भी देखिए, इस तरफ भी हमने एक कमरा बड़ा सा बना के रखा है। तो यहाँ भी एस्बेस्टस लगेगा और लगने के बाद फिर यहाँ पर अंदर में फिर पूरा सेटअप यहाँ तैयार किया जाएगा। तो हमारा ब्रीडिंग प्रोसेस शुरू होगा। तो अभी आप जब मेरा कंस्ट्रक्शन चालू हो जाएगा फिर से, अभी तो फिलहाल इतना काम करके छोड़ा हुआ है क्योंकि मकान शिफ्ट करने की वजह से प्रॉब्लम आ रहा था, इसलिए मैंने काम अभी रुकवा दिया है। लेकिन जब काम अभी शुरू होगा तो फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कैसे मैंने सब जगह अरेंज किया है, कैसे बर्ड्स को रखना है, कैसे उनका केज वगैरह बनाना है और कैसे उन लोग को ब्रीडिंग सेटअप उनका तैयार करके बनाना है। तो आप देख सकते हैं, ये बाकी मेरा ऐसे ओपन छत है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये एक बाथरूम यहाँ पर था पहले से जो बना हुआ था, उसके ऊपर टंकी हमारा वाटर का टैंक है। तो चलिए अंदर चलते हैं और अभी फ़िलहाल मैंने सारे बर्ड्स को इसी में शिफ्ट किया है। तो यहाँ देख सकते हैं कि अभी मैंने यहाँ अभी जावा को यहाँ पर रखा है और इसकी फीमेल जो है वो भी वाइट कलर की है। तो वो फीमेल जो है अंडे पे है। देखिए, फीमेल बाहर आई, मेल ऊपर है और इनका भी जो ब्रीडिंग प्रोसेस है बहुत अच्छा चल रहा है। इन्होंने अंडा ले किया है, एग ले किया है। फ्रेंड्स, यहाँ देखिए, ये हमारा लोटिनो है, ठीक है। ये हमारा लोटिनो का पेयर है और ये अभी ब्रीड पे नहीं आया है लेकिन बहुत जल्द ब्रीड पे आने वाला है। ये हमारा देखिए फिशर का पेयर है जो ब्रीडिंग पे है अभी।
अभी एग ले इन्होंने नहीं किया है, अंडा ले नहीं किया है, लेकिन अभी ब्रीडिंग पे है। उसके नीचे आप देख सकते हैं कि हमारा बजरी का सेटअप है, जिसमें 2 पेयर हमने रखा है और 4 घड़ा लगा के रखा है। तो दोनों पेयर ने अंडा ले किया है और फीमेल जो है मच्छी के अंदर है और मेल उसका यहाँ ऊपर में बैठा है, और एक मेल आपको येलो कलर का है जो ऊपर में बैठा है, उसकी फीमेल अंदर घड़े में है। तो यहाँ देख सकते हैं आपकी यहाँ ऑफलाइन है। इन्होंने एक ब्रीड दिया था मुझे, उसके बाद अभी तक इन्होंने कोई ब्रीड नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, इनके ब्रीडिंग के इंतजार में हूँ। और ये चिक्स, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे रोजी का है। ये हमारा घर का ब्रीड है, होम ब्रीड है, हमारा बच्चा घर का निकला हुआ है। एक नीचे है, देख सकते हैं। ये भी ब्रीडिंग के लिए तैयार हो गए हैं, ये भी मीटिंग कर रहे हैं, लेकिन अभी ब्रीड नहीं किए। ये हमारा कॉकटेल का चिक्स है, ये भी हमारा घर का ब्रीड है। तो हमने अभी एक ही केज में रखा है, फिर धीरे धीरे थोड़ा और जब मेरा सेटअप डेवलप हो जाएगा तो फिर मैं इन्हें अलग अलग रखूँगा। ये एक में हमारा वाइट बजरी का पेयर है, जो इन्होंने अंडा भी ले किया है और अभी चिक्स भी निकल चुके हैं। तो मैं एक बार आपको दिखाता हूँ कि इसके चिक्स कैसे निकले हैं। इन्होंने 12 अंडा ले किया था और 2 चिक्स अभी निकले हैं और अभी और चिक्स निकलने वाले हैं। और फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ मेरा एक वाइट का पेयर है, स्प्लिट है, वाइट और अल्बिनो और ब्लू का स्प्लिट है, एक पेयर है। और एक ये मेरा एक पेयर है, इन्होंने अभी ब्रीड शुरू नहीं किया है, अभी इन्होंने पेयर लगाया है, इन्होंने भी ब्रीड नहीं किया है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये हमारा दूसरा पेयर है जो घड़े के अंदर है, इन्होंने अंडा लेकर दिया है। और इन्हीं का चिक्स है जो नीचे मैंने आपको अभी दिखलाया, वो उसी का चिक्स है। तो आप देख सकते हैं कि उन्होंने अंडा भी ले किया है, लेकिन अभी वो दिख नहीं रहा है, तो मैं डिस्टर्ब करना नहीं चाहता हूँ, नहीं तो मैं आपको अभी अंडा दिखाता। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा कॉकटेल का पेयर है, इसी का चिक्स जो है, जो मैंने आपको अभी दिखाया नीचे वाले केज में, तो यही इसी का चिक्स है। तो अभी इन लोग ब्रीडिंग पे है, अभी फिर अंडा ले करने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, एक तो मेरा रोजी का पेयर है, ये चिक्स इनका निकल चुका है और काफ़ी बड़ा हो चुका है और वो घड़े में है अभी। इसका चिक्स मैं आपको दिखाता हूँ। 4 चिक्स निकले थे, एक चिक्स एक्सपायर कर गया, लेकिन बाकी 3 चिक्स बिल्कुल हेल्दी हैं और वो सही हैं। तो देखिए आप, मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर 3 चिक्स हैं और उसकी मदर जो है, फीमेल जो है, वो चिक्स के साथ है और बहुत अच्छे से फिट करा रही है और बहुत हेल्दी है। तो एक चिक्स यहाँ है, दिख रहा होगा आपको। तो फ्रेंड्स
ये देखिए हमारा दूसरा कॉकटेल का पेयर है, ये भी ब्रीडर पेयर है और इन्होंने भी ब्रीड किया है, लेकिन इसका चिप्स बच नहीं पाया और एक्सपायर कर गया। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं कि एक पेयर ये है मेरा बजरी का, इसका चिप्स देखिए बाहर यहाँ बैठा है और उसका मेल जो है बाहर है और फीमेल अंडे पे है, अंदर बैठी है। और फ्रेंड्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, देखिए यहाँ बजरी का चिक्स मैंने ढेर सारा यहाँ पर कलेक्ट करके रखा है। बजरी का चिक्स है, ये हमारा ब्रीडिंग फॉर्म जो बनेगा उसमें ज़रूरत पड़ेगी, तो मैंने सारे बच्चे को कलेक्ट करके रखा है। ये भी पूरी तरह से मैच्योर हो चुके हैं और ये भी ब्रीड पे आने के लिए तैयार हैं, और इसलिए मैंने यहाँ इसमें कुछ घड़ा उड़ा नहीं लगाया है, सिर्फ बॉक्स में इन्हें रखा है ताकि अभी अंडा ये ना कर पाए, चिक्स ना दे पाए। अभी मैं अपना ब्रीडिंग सेटअप पूरा जब पूरी तरीके से तैयार कर लूँगा तो उसमें इन्हें शिफ्ट करूँगा। देख सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स अभी मैंने आपको अपना जो सेटअप है, बहुत बड़ा तो सेटअप नहीं है, छोटा सेटअप है, लेकिन फिर भी मैं इसे बहुत अच्छे से रखा हूँ और आने वाले दिन में और भी अच्छे से रखूँगा और इनका सेटअप जो तैयार करूँगा तो आप लोग के साथ शेयर करूँगा। तब तक के लिए बहुत अच्छा है। ठीक है, अभी फ़िलहाल यहाँ मैंने रखा है ताकि बारिश वगैरह से प्रॉब्लम ना आए, किसी धूप ज़्यादा ना लगे, बारिश आए तो कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए मैंने यहाँ बाथरूम में शिफ्ट कर दिया। तो फ्रेंड्स जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन अपेयर होगा उसे दबा दें ताकि हमारा जो वीडियो जो भी आएगा वो आप तक इजीली पहुंच जाए, आप नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाए ताकि आप लोग हमारा वीडियो देख पाएँ। और फ्रेंड्स आप लोग मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हमारे चैनल को व्यूज़ और तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसके अंदर 3 चिक्स है, ये बिल्कुल हेल्दी है। 4 चिक्स इन्होंने दिया था लेकिन 1 चिक्स मर गया, 3 चिक्स बचे हैं, बिल्कुल हेल्दी हैं और इनकी मदर इन्हें बहुत अच्छा फीड कराती है। देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ घड़े के ऊपर बैठी है, ऑफलाइन है और इसका मेल जो है वो रोजी ऑलिव है, वो दूसरे वाले घड़े में है, देख सकते हैं आप। ये दूसरे वाले घड़े में बैठा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा होम ब्रीड है और बहुत हेल्दी है और ये भी मैच्योर हो चुका है, ये भी ब्रीडिंग के लिए तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये हमारा सारा पेयर बजरी का है, ये भी हमारा होम ब्रीड है। सारा बजरी मैंने कलेक्ट करके यहाँ रखा है।
ताकि मैं बड़ा एवरी बनाऊंगा तो उसमें शिफ्ट करूंगा। फ्रेंड, जो भाई मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन अपीयर होगा उसे दबा दें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक इजीली पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत।